हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज हम आपको डिटेल देने लगे हैं 30 फुट की लेथ मशीन के बारे में। ये हमने स्पेशल मशीन बनाया है शाफ्टों की फिनिशिंग करने के लिए। इसमें आर्पिंग कंट्रोल का इंजन दिया है ताकि अगर आपने हाई स्पीड में काम करना हाई स्पीड में भी कर सकते हैं, अगर स्लो आर्पिंग करना तो आर्पिंग कंट्रोल सारा हो जाएगा। ये एक्सपोर्ट के लिए हमारी कंसाइनमेंट रेडी है, बस रेडी फॉर डिस्पैच है। तो आपको एक बार हमने डिटेल दी है सारी। हम आपको नई मशीनों की डिटेल्स देते रहेंगे। अगर आपको किसी को किसी भी तरह की कोई रिक्वायरमेंट है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, नीचे हमारे नंबर दिए गए।